बोलिए क्या जानना है। गुरु जी मतलब घर में जैसे मैं रहता हूँ ना, तो कभी कभी जैसे फुसफुसाने की आवाज़, ये साइड से जैसे कोई किसी स्त्री का आवाज़ फुसफुसाहट जैसा लगता है। आज 2020 लॉकडाउन में भी तकरीबन मैं 3 महीना मतलब पागल हो गया था। पागल हो गए थे? जी। हाँ, हाँ। ठीक करा दिया? अभी भी मेरा तबीयत ठीक नहीं रहता है। आगे बोलिए। अनिल जी, आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, आपके भाग्य में विवाह का योग समाप्त होता जा रहा है, जल्द विवाह करें। जी। उज्जवल भविष्य की कामना लेकर आप यहाँ पर आए हैं जी। तथा आप चाहते हैं कोई काम धंधा नौकरी आदि का मार्ग खुले। जी। माताजी के रोग मुक्ति की कामना से आए हैं, तंत्र बाधा से जल्द मुक्ति चाहते हैं। जी। कान में एक महिला की आवाज सुनाई देती है जी। तथा उसी आवाज के चलते आप पागल भी हो गए थे। जी। अभी ठीक हुए लेकिन पूरी तरह ठीक नहीं हुए। परिणाम स्वरूप क्रोध बहुत आता है, चिड़चिड़ा लगता है जी। बहुत ज्यादा। जी। सही है? हाँ जी, सही है। हाँ। हाँ।